कटिहार जिला स्थापना दिवस आप लोग बात करते रहो, बात करते रहो। 50वां कटिहार जिला स्थापना दिवस समारोह में आज आप लोगों का स्वागत है। सबसे पहले हम तेजनाथ डेयरी फार्म में आपका स्वागत करते हैं। आइए हम दिखाते हैं हमारे कटिहार जिला का जो किसान लोग, अच्छा जी, कटिहार जिला के जो किसान लोग हैं इनसे हम और भी बातचीत करेंगे। सबसे पहले डेयरी डेवलपमेंट और जो हमारे किसान का जो प्रोडक्ट है, जैसा कि आप देख रहे हैं हमारे कटिहार जिले के किसानों ने जो एक परचम लहराया है इस स्थापना दिवस पर, 50वां कटिहार जिला स्थापना दिवस के अवसर पर हमारे सभी किसान भाइयों ने एक स्टॉल लगाकर एक कटिहार जिले का नाम रोशन किया है। आइए हम परिचय लेते हैं हमारे एक ब्रांडपुर प्रखंड के